कुम दोस्तों मेरा नाम ताशफीन बुखारी है और आज मैं आपको नाइगरा फ़ॉल्स की सैर कराने वाला हूँ तो इस टाइम पे हम लोग कैनेडियन साइड से नायगरा फॉल्स की जो बोट राइड है ऑन ब्लोर क्रूजेज़ की उसमें हम बैठे हुए हैं बेसिकली उनकी छत पे हम खड़े हैं बोट की और ये हम अमेरिकन फॉल्स की तरफ जा रहे हैं तो ये साइड जो है ये अमेरिका के अंदर है आ ये फॉल्स जहाँ से गिर रही हैं और नाइग्रा फॉल्स जो है वो तीन फॉल्स हैं बेसिकली तो ये सामने जो बड़ी वाली फॉल्स हैं ये अमेरिकन फॉल्स कहलाती हैं उनके उसके राइट साइड पे आपको एक छोटी सी फॉल नज़र आ रही है उसको ब्राइडल वेल फॉल कहते हैं बहुत लो से लोगों को इस छोटी फॉल के बारे में नहीं पता और फिर उसके बाद एंड पे आएगी शू फॉल तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक्सपीरियंस है पानी की जो पावर है वो यहाँ पे फील होती है और कितना ज़्यादा पानी है और पानी में कितनी पावर है और ये आप सामने है, देखें ये मिस्ट वहाँ से गिर रही है पानी के गिरने की वजह से और बिल्कुल बोट में ऐसे लग रहा है जैसे बारिश हो रही हो अमेरिकन फॉल्स को देखें तो इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन 320 मीटर्स है तकरीबन हज़ार फ़ुट वाइड है और जो हॉर्स शू फॉल्स की जो वर्थ है वो तकरीबन 790 मीटर्स है तकरीबन ढाई हज़ार फ़ुट वाइड है तो अमेरिकन फॉल्स को तो हमने गुजार दिया अब हम आगे जा रहे हैं हॉर्स शू फॉल्स की तरफ और यहाँ पे बोट नहीं रोकती सारा का सारा मज़ा जो है वो हॉर्श फॉल्स की तरफ का ही है तो वहाँ पे ये जाएगी और और बेस पे काफ़ी देर रुकेगी तो फिर वहाँ पे आपसे फिर दोबारा बात करते हैं As a natural wonder of the world, the Horseshoe Falls in the Horseshoe Niagara Falls remains a clean and significant source of hydroelectric power. There are over 500 waterfalls in the world, tall. but Niagara Falls is the biggest waterfall in the world for falling of water flowing at an average of 750,000 gallons per second. Niagara Falls' interesting facts include the white foam floating on the water is dissolved. Today, we Horseshoe Falls in Horseshoe और इस टाइम पे जो पावर है इस पानी के नीचे गिरने की वो ऐसे फील हो रही है कि दिल बेसिकली धड़क रहा है और इस वक्त ये दरिया में भी बहुत ज़्यादा पावर है और ये किश्ती जो है ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है बहुत बड़े बड़े इंजन हैं इसके जो कैप्टन हैं वो बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं और ऐसे फील हो रहा है कि बस जैसे आप बिल्कुल मतलब वो बेस के बिल्कुल करीब है और यहाँ से ये जो मिस्ट आगे जा रही है हमारे ऊपर भी बिल्कुल बारिश की तरह गिर रही है लेकिन ये भी आगे जाएंगे तो और भी ज़्यादा देखें हवा की तेज़ हवा चल रही है और वो उसके अंदर वो मिस्ट की बारिश जो है वो हमारे ऊपर आ रही है आपको अंदाज़ा हो रहा है लेकिन कितना ज़्यादा पानी नज़र आ रहा है इस वक्त ऐसे बारिश हो रही है हमारे ऊपर जैसे लगता है कि हम किसी तूफान में हैं इस वक्त बिल्कुल हम फॉल्स के करीब हैं ये तो एक साइड है ये देखें <laughs> देखें बारिश की हालत देखें और ये ये बिल्कुल इस वक्त हम बेस पे हैं हम तीनों तरफों से इस वक्त फॉल्स हमारे सामने हैं ये साइड कनाडा की है और ये दूसरी साइड भी बेसिकली कनाडा की है लेकिन वहाँ ऊपर आपको अमेरिका की साइड के लोग भी नज़र आ रहे हैं और इस साइड पे ऊपर जो है वो कनाडा है तो इस वक्त हम बिल्कुल फॉल्स के दरमियान में हैं हमारे तीनों तरफ जो है तो नाइगरा फॉल्स गिर रहे हैं पानी गिर रहा है जो आप है और बहुत तो ज़्यादा पावर देखें पानी को देखें पानी की पावर को देखें और बहुत तेज़ हवा चल रही है बारिश हो रही है हमारे ऊपर जो बारिश बेसिकली नहीं है लेकिन ये मिस्ट है जो मिस्ट जो है वो बारिश बन के गिर रही है देखें बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है अगर आप कभी नागरा फॉल्स आए ज़रूर इसको इंजॉय करें ये इन्होंने ये रेड पार्काज़ इनको कहते हैं ये प्लास्टिक के जो आ, जो चीज़ है तो जो कैनेडियन साइड है वो आपको रेड कलर का देती है जो अमेरिकन साइड है उनकी जो बोट है उसका नाम है मेड ऑफ़ द बेस्ट वो आपको ब्लू कलर का देते हैं तो ये ऊपर से जब देखते हैं तो जो ब्लू वाली बोट होती है वो अमेरिका की मेड ऑफ़ द मेस्ट की होती है और जो रेड वाले जो लोग नज़र आते हैं तो वो कैनेडियन होते हैं तो इस टाइम पे इन्होंने बेसिकली बोट इस जगह पे रोकी हुई है ताकि हम सब लोग इन्जॉय करें इसको और ये मैं हूँ जो वीडियो बना रहा हूँ देखें कितनी बारिश हो रही है बेसिकली अगर ये ना पहना हो इसके साथ भी लोग गीले हो जाते हैं क्योंकि टांगे तो जो है वो कवर नहीं है हाथ और टांगे जो है वो बेसिकली गीले हो जाते हैं और अगर आपने सर पे नहीं पहना हुआ तो आपका बाल भी गीले हो जाएंगे अब हमारा वापसी का सफ़र बस शुरू होने वाला है और यहाँ पे हर पंद्रह मिनट में एक बोट आती है एक अमेरिकन साइड से आती है फिर एक कैनेडियन साइड से आती है फिर एक अमेरिकन साइड से आती है तो सारा दिन ये सिलसिला चलता रहता है तो अब हमारे कैप्टन जो हैं तो वो बोट को घुमा रहे हैं और घुमा के वापसी की तरफ हम चलना शुरू होंगे और आ... ये देखें बिल्कुल अब हम उस एज की तरफ आ गए हैं जिस तरफ से कनाडा की साइड से ये फॉल्स गिर रही हैं नीचे और फिर दोबारा से बारिश में पूरी तरह से बारिश चल रही है ऐसा लगता है कि तूफान है लेकिन हम अब वापसी की तरफ अब जा रहे हैं तो फिर अमेरिकन साइड को अमेरिकन फॉल्स को से गुज़रते हुए हम वापस अपनी जगह पर पहुँचेंगे इस आ, बोट uh, राइड right का जो टिकट है वो कोई तकरीबन थर्टी थ्री डॉलर्स का है पर per पर्सन और अगर आप पहले से रिसर्च करके आएँ तो शायद आपको कोई कूपन वगैरह इनकी साइट पे नज़र भी आ जाए इससे कुछ आपको डिस्काउंट वगैरह मिल जाए आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने मेरे साथ ये एक्सपीरियंस किया हमने बहुत इन्जॉय किया इसको उम्मीद है कि आप भी कभी आएँ तो इसको इंजॉय करें मेरी तरफ़ से अल्लाह हाफिज़ इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे